ये कबूतर का आवाज़ दे रहे हैं, आओ आओ आओ। इन कबूतर के खाने के बाद फिर तोते आएंगे, पैरॉट, जिसे अंग्रेजी पैरॉट बोलते हैं, मेवाड़ी में मिट्ठू बोलते हैं, हिंदी में पैरॉट तोता बोलते हैं। क्या सुंदर सीन है प्रातःकालीन का। अब मिट्टू की तैयारी है। आवाज़ दे रहे हैं, आओ आओ आओ।